हे मॉमीज, वेलकम बैक टू प्रिशाज मॉम्स चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक सर्दी और खांसी की होम रेमेडी जिसका नाम है होममेड विक्स। वैसे तो विक्स हम सबको पता है कि कितनी इफेक्टिव चीज़ है सर्दी और खांसी में, और आजकल जो है बाजार में छोटे बच्चों के विक्स भी अवेलेबल है। पर फिर भी कभी कभी कुछ डॉक्टर्स जो है बच्चों के ऊपर ये जो विक्स है इसे लगाना रिकमेंड नहीं करते हैं, क्योंकि इससे जो है बच्चों की स्किन कभी कभी इरिटेट होने लगती है। तो इस टाइम पे आप जो ये होममेड विक्स है इसे बना के आराम से अपने बच्चों के ऊपर लगा सकते हो, जो कि सर्दी खांसी में तुरंत आराम दे देता है। और ये जो विक्स है आप इजीली 6 महीने से छोटे बच्चों के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से ये विक्स जो है इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात, इस वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखिए, क्योंकि वीडियो के एंड में जो है मैं आपको इसमें जो भी चीज़ें यूज़ किए हैं उसके अल्टरनेटिव बताऊंगी, इनकेस इसमें से कुछ चीज़ें अगर आपके पास नहीं है तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। हमारे आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी हम नया वीडियो अपलोड करें। वेलकम टू प्रिशाज मॉम्स चैनल। इस होममेड विक्स को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पैन गरम होने के लिए रखा है। पैन गरम हो चुका है तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ घी। तो मैंने यहाँ पे 2 टेबलस्पून गाय का घी यूज़ किया है। ये जो घी है इसको अच्छे से मेल्ट करना है, और अब ये मेल्ट हो चुका है तो मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी 5 मिनट के लिए। ये घी ठंडा हो चुका है तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ यूकेलिप्टस एसेंशियल ऑयल के 10 ड्रॉप्स, यानी नीलगिरी तेल के 10 ड्रॉप्स। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टी ट्री ऑयल के 10 ड्रॉप्स। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लवेंडर ऑयल के 10 ड्रॉप्स। यहाँ पे मेरे पास लवेंडर ऑयल में पंप नहीं है तो मैंने अपने हिसाब से इसमें 10 ड्रॉप्स के लगभग ऑयल डाला है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करके एक एयरटाइट कंटेनर में भर के रख दूँगी। थोड़ी देर बाद जब ये ठंडा हो जाएगा तब ये जो है बिल्कुल इस तरह का लगेगा। इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल विक्स जैसे लग रहा है। मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हो कितना अच्छा हमारा होममेड विक्स बना है। ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी। तो ये था होममेड विक्स बनाने का प्रोसेस, जो कि काफ़ी इजी था। और इस विक्स को आप बच्चों के ऊपर कभी भी अप्लाई कर सकते हो, जब भी आपको लगे कि उनको सर्दी खांसी होने वाली है या तो फिर हो चुकी है। तो उस टाइम पे आप उनके चेस्ट पे, बैक पे और लेग पे इसे अप्लाई करके उस एरिया को अच्छे से कवर कर दो। तो उसकी जो गर्माहट होगी उससे उनका जो म्यूकस है वो थिन आउट हो जाएगा और उनको जो है सर्दी से रिलीफ मिलेगा। और इस विक्स को आप सिर्फ बच्चों के ऊपर ही नहीं अपने ऊपर भी इजीली अप्लाई कर सकते हो। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं इसमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं उसके अल्टरनेटिव आपको बताऊं। तो इसमें जो मैंने घी यूज़ किया था, अगर आप घी यूज़ नहीं करना चाहते तो आप कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हो। और जो मैंने लवेंडर ऑयल और टी ट्री ऑयल यूज़ किया था वो अगर आपके पास नहीं है तो उसकी जगह आप हम जो पूजा में कपूर यूज़ करते हैं वो यूज़ कर सकते हो। कपूर को कैम्फर भी कहा जाता है। तो बस यही थे इसमें यूज़ किए गए इंग्रेडिएंट्स के अल्टरनेटिव। आई होप आपके बच्चों के लिए ये वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल होगा। और ये वीडियो जो है आपको अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर कीजिए, ताकि और भी पेरेंट जो है उनके बच्चों को इसका बेनिफिट मिल सके। तो बस आज के लिए इतना ही। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पर नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी।